फ्रेंड गाड़ी है VW की पोलो पेट्रोल इंजन। कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं। इग्निशन ऑन किया मैंने, लाइटें सारी आ रही हैं। एक बार सेल्फ मार के दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे क्रैंकिंग हो रहा है लेकिन चालू नहीं हो रहा है। इस कंडीशन में सबसे पहले इसका बोनट खोलेंगे। बोनट तो खोला है ऑलरेडी। इसका वायरिंग चेक करेंगे और फ्यूल चेक करेंगे, इंजेक्टर में करंट चेक करेंगे मैनुअल तरीके से। इसका सबसे पहले स्टार्ट नहीं हो रही, तो फ्यूल तो दिखा रहा है यहाँ पे हाफ टैंक। तो इसका पहले फ्यूल चेक करेंगे, बाहर का पाइप निकाल के फ्यूल आ रहा है क्या नहीं देखते हैं। स्कैनिंग भी किया था मैंने, तो स्कैनिंग में नो DTC दिखा रहा है। यहाँ पे देख सकते हो स्कैनिंग में भी कुछ फॉल्ट कोड नहीं दिखा रहा है। मैंने स्कैनर भी लगाया था। इसको मैनुअल चेक करेंगे, मैनुअल क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। सबसे पहले फ्यूल चेक कर लेते हैं, फ्यूल आ रहा है क्या देखते हैं। यहाँ पे इंजन में तो कुछ दिख नहीं रहा है, वायरिंग किधर से खाया हुआ या किधर से कुछ प्रॉब्लम है। और इसका फ्यूल का पाइप निकालेंगे, चेक करेंगे फ्यूल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने पेट्रोल का पाइप निकाला है और देखते हैं पेट्रोल आ रहा है क्या। इमरान भाई ज़रा चाबी ऑन करिए ना, सेल्फ मारिए सेल्फ। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्यूल नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम फ्यूल का है, आप लोग देख सकते हो। तो फ्यूल के लिए सबसे पहले पीछे की सीट पे जाएंगे। पीछे का कवर सीट मैंने निकाला हुआ है और यहाँ पे इसका फ्यूल पम्प का लोकेशन है अंदर। तो फ्यूल पम्प की वायरिंग चेक करेंगे कि इधर कुछ प्रॉब्लम है क्या। यहाँ पे मैंने कवर निकाला हुआ है और यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, जो फ्यूल पम्प का मेन वायर है, ग्राउंड का ओके, लेकिन जो मेन वायर है फ्यूल पम्प का वो खाया हुआ है चूहे ने। और थोड़ा ही नहीं खाया, पूरा लंबा खाया है। ये देखो यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे बाजू में थोड़ा गटर है, ये देख सकते हो। तो यहाँ से नीचे जाना बहुत इजी हो जाता है चूहे लोगों को। और यहाँ पे आगे खा लिया है, जिसकी वजह से फ्यूल नहीं आ रहा है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो अभी इसको मैं फिक्स कर लेता हूँ और सुबह देखते हैं फ्यूल आता है क्या। तो गाइस फाइनली वायरिंग जॉइंट मार दिए हैं, आप लोग देख सकते हो। और अभी चेक करेंगे इसका फ्यूल आया कि नहीं बाहर की साइड। अभी यहाँ पे चेक करेंगे फ्यूल आया क्या। सेल मारिए, बस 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 बस। यहाँ पे फ्यूल आ गया, आप लोग देख सकते हो। पाइप को फिक्स कर दिया, स्टार्ट करो। यहाँ पे इंजन स्टार्ट हो गया, आप लोग देख सकते हो। थोड़ा मिसिंग कर रहा है बट स्टार्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अभी स्टार्ट किया, स्टार्ट हो गया प्रॉपर। थोड़ा मिसिंग किया, उसके बाद स्टेबल हो गया।